हाय फ्रेंड, आज की नई वीडियो में आपका स्वागत है। तो गाड़ी आज हमारे पास मारुति सुजुकी वैगनर के सीरीज इंजन है, पेट्रोल सीएनजी। गाड़ी में कंप्लेन है, चेक इंजन लाइट आ रहा है और गाड़ी में पिकअप ड्रॉप हो रहा है। गाड़ी मिसफायर हो रही है सीएनजी पे, पेट्रोल पे बराबर है। मैंने गाड़ी स्टार्ट किया है, ये देख सकते हो। अभी गाड़ी पेट्रोल पे है और बाहर दिखाता हूँ मैं आपको। बोर्ड खोलो ना। अभी सीएनजी पे चली गई, मैं पेट्रोल पे करता हूँ। पेट्रोल पे करो। अभी गाड़ी पेट्रोल पे हमारी। एसी लगाओ, एसी लगाया है और पेट्रोल पे है गाड़ी। पेट्रोल पे मिसिंग नहीं है। अभी सीएनजी पे करो। अभी गाड़ी सीएनजी पे चली गई और ये मिसिंग करने लगी, आप लोग देख सकते हो। गाड़ी मिसफायर है। एक बार मैं स्कैनिंग करूँगा और स्कैनिंग में क्या फॉल्ट आ रहा है वो देखेंगे, क्योंकि चेक लाइट भी आ रहा है साथ में। तो इग्निशन ऑन किया मैंने और गाड़ी को बंद किया है और स्कैनिंग करके देखेंगे क्या फॉल्ट आ रहा है। यहाँ पे मारुति सिलेक्ट करता हूँ। न्यू मेन्यू में जाऊंगा, मैनुअली सिलेक्ट करूंगा, फुल सिस्टम लिस्ट करता हूँ। एक बार इसे में चेक करता हूँ कुछ आ रहा है क्या, देखते हैं। तो यहाँ पे हिस्ट्री में सिलेंडर 1, सिलेंडर 2, सिलेंडर 3, रैंडम मल्टीप्ले सिलेंडर मिसफायर है, सब हिस्ट्री में है। तो एक बार मैं सीएनजी में भी चेक करता हूँ, सीएनजी एलपीजी रीड करता हूँ। तो इसमें तो कोई फॉल्ट नहीं है और इसमें भी चेक करेंगे तो अपन। तो इसमें फॉल्ट कोड हिस्ट्री में सब, तो मैं क्लियर करता हूँ। क्लियर हो गया है और गाड़ी को स्टार्ट करता हूँ। चेक लाइट तो चला गया है, लेकिन गाड़ी मिसिंग अभी भी है। अभी सीएनजी पे कन्वर्ट होता है, देखते हैं। अभी पेट्रोल पे गाड़ी मिसफायर नहीं है, पेट्रोल पे। अभी सीएनजी पे चली गई और गाड़ी हमारी मिसिंग करने लगी। ये देख सकते हो। इसका एयर फिल्टर निकालता हूँ, आपको वीडियो में सुनाई देता रहेगा कि आवाज़ आ रही, टक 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 कर करके एक आवाज़ आ रही है। वो इसकी साइड से इंजेक्टर की आवाज़ है, सीएनजी का इंजेक्टर का। तो मैं एयर फिल्टर खोलता हूँ और आवाज़ किस चीज़ का वो दिखाता हूँ मैं आपको। मैंने एयर फिल्टर निकाल दिया है। सीएनजी पे करो। आपको एक आवाज़ आती रहेगी, यहाँ से देख सकते हो, टक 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 की आवाज़ आ रही है। तो ये सीएनजी के 3 इंजेक्टर है। गाड़ी पेट्रोल पे बराबर है। प्रॉब्लम है सीएनजी पे, तो कॉइल का और प्लग का तो हो नहीं सकता है, ये सीएनजी का ही प्रॉब्लम है। ये देख सकते हो आप लोग। तो यहाँ पे मैं एक एक करके सॉकेट निकालता हूँ तीनों इंजेक्टर का। तो यहाँ पे मैंने 3 नंबर निकाला है और हमारा आवाज़ बंद हो गया है, ये देख सकते हो आप लोग। मैंने सॉकेट निकाला है और वापस से लगाता हूँ उसको। ये देख सकते हो, वापस से आवाज़ आने लगा। वापस से निकालता हूँ, बंद हो गया। मैंने सॉकेट निकाल दिया है और वापस से लगाता हूँ इसको। यहाँ पे देख सकते हैं जो 3 नंबर का इंजेक्टर है वो हमारा सीएनजी ओवरफ्लो कर रहा है, इसकी वजह से हमारा आवाज़ आ रहा है और मिसिंग करेगी गाड़ी। और हमारी गाड़ी में एवरेज भी नहीं मिल रहा है। कस्टमर का कंप्लेन है कि गाड़ी में एवरेज भी नहीं है। तो ये इंजेक्टर का फॉल्ट है 3 नंबर का। तो ये मैंने दूसरा लेके आया हूँ सेकेंड हैंड आफ्टर मार्केट से। तो मैं लगा के देखता हूँ कि हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है क्या। मैं ये इंजेक्टर रिप्लेस करूँगा अभी। इसका ये इंजेक्टर का फॉल्ट है। फिर से दिखाता हूँ आपको एक बार। ये देख सकते हो, आवाज़ बंद हो गया। वापस लगाता हूँ, वापस से आने लगा। वापस निकालता हूँ, बंद हो गया। तो हम लोग इंजेक्टर खोल लेते हैं और दूसरा इंजेक्टर लगाते देखते हैं हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है क्या। गाइस हम लोगों ने यहाँ पे इंजेक्टर खोल दिया है, देख सकते हो।
ब्रैकेट है उसका, और इंजेक्टर बाहर निकाल लिया है। और मैं यहाँ पे दूसरा इंजेक्टर लाया हूँ, ये देख सकते हैं आप लोग, सेकंड हैंड है लेकिन अच्छा है। तो ये मैं फिटिंग करूँगा इसमें। ये हमारा जूना है और ये मैं लेके आया हूँ, तो ये फिटिंग कर लेता हूँ और फिर दिखाता हूँ आपको हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है कि नहीं। यहाँ पे कुछ इस तरीके से फिटिंग होता है, इसका लोकेशन है। तो मैं फिटिंग करके फाइनली आपको दिखाता हूँ बाद में। तो गाइस हम लोगों ने यहाँ पे इंजेक्टर फिटिंग कर दिया है, ये देख सकते हैं आप लोग, ये इसका जूना इंजेक्टर है। और अभी मैंने पाइप वगैरह लगाया है, इंजेक्टर का सॉकेट भी लगाया है पीछे का, और भी गाड़ी स्टार्ट करके देखेंगे हमारा प्रॉब्लम सॉल्व होएगा। मैंने पूरा फिटिंग नहीं किया है, एक बार स्टार्ट करके चेक कर लेता हूँ, उसके बाद फिटिंग करता हूँ। गाड़ी स्टार्ट करो, मैं 1 मिनट में करता हूँ। गाड़ी को स्टार्ट करता हूँ, चाबी ऑन करता हूँ और स्टार्ट करता हूँ, और देखेंगे अभी सीएनजी पे कन्वर्ट होती है। यहाँ पे देख सकते हो सीएनजी पे कन्वर्ट हो गई है। और बाहर देखेंगे तो हमारा इंजन जो मिसफायर था अभी मिसफायर नहीं है, प्रॉपरली खड़ा हो गया जगह पे। और यहाँ पे जो आवाज़ आ रहा था 3 नंबर इंजेक्टर का, वो भी नहीं आ रहा है। ये इंजेक्टर मैंने दूसरा डाला हुआ है 3 नंबर का, क्योंकि इसका आवाज़ आ रहा था। और इसका सॉकेट भी मैंने कनेक्ट किया हुआ पीछे से, देख सकते हैं आप लोग। तो यहाँ पे हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। इंजेक्टर का ही प्रॉब्लम था, ये इसका जूना इंजेक्टर है, देख सकते हैं आप लोग। ये मैंने रिप्लेस किया है। ये आवाज़ कर रहा था, ज़्यादा टक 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 कर रहा था, और गाड़ी में एवरेज भी नहीं था, और पिकअप भी ड्रॉप हो रहा था थोड़ा थोड़ा। तो फाइनली मैंने इंजेक्टर लगा दिया है, और इसको अभी फिटिंग कर देता हूँ सब अच्छे से। गाइस मैंने गाड़ी स्टार्ट रखा है, सब फिटिंग कर दिया है, और गाड़ी हमारी देख सकते हो सीएनजी पे गई अभी। और हमारा आवाज़ जो आ रहा था वो भी बंद हो गया, गाड़ी एकदम प्रॉपर साइलेंट है। तो गाइस फाइनली हमारी गाड़ी कंप्लीट हो गई है। जो हमारा प्रॉब्लम था सीएनजी का इंजेक्टर का मिसिंग का, हमारा क्लियर हो गया है। मैंने इंजेक्टर दूसरा डाला है। तो गाइस आपको वीडियो अच्छी लगी हो मेरी, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू, धन्यवाद।